नमस्कार दोस्तों, और मीडिया अपडेट्स चैनल में आप सबका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए हमारे चैनल को, ताकि नए नए वीडियो सीधे आप तक पहुंच सके। और साथ में लगे हुए बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। दोस्तों, बदलते मौसम में खांसी, जुकाम, बुखार जैसी बीमारियां होना आम ही बात हो गई है। जब खांसी, जुकाम और बुखार जैसी बीमारियां होती हैं, तो इसके साथ एक बीमारी और होती है, जो छाती में और गले में बलगम जमने की बीमारी। गले में बलगम जमने से हमें सांस लेने में तकलीफ महसूस होती है तथा अन्य कई बीमारियां उत्पन्न करता ही है। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए हमें दवाइयों का सेवन करना पड़ता है, जो कि बहुत ही जल्दी असर नहीं दिखाती। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे छाती और गले में जमे कफ से एक दिन में राहत दिलाने वाले कुछ उपाय। तो आइए जानते हैं दोस्तों, कौन कौन से उपाय हैं, उसे हमें क्या सामान चाहिए। उसके लिए हमें सामान चाहिए 250 मिलीलीटर दूध, 125 मिलीलीटर पानी, 1 गांठ हल्दी का चूर्ण और जरूरत के अनुसार गुड़। तो आपने क्या करना है, आपने दूध, पानी, हल्दी चूर्ण और गुड़ को एक बर्तन में डालकर गर्म होने के लिए रख देना है। जब उबलते उबलते खास सिर्फ दूध ही बाकी रह जाए तो इसे उतार लेना है। ये आपका नुस्खा तैयार है। इसे छानकर खांसी के रोगी को आपने देना है। हल्का हल्का गर्म गर्म सा देना है, गुनगुना करके। इससे खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है दोस्तों। तो इसके अलावा भी कुछ उपाय हैं जो आपको छाती की बलगम और खांसी में आराम दिलाएंगे। दोस्तों, नींबू के रस और शहद को मिलाकर सेवन करने से छाती और गले में जमे कफ से बहुत जल्दी छुटकारा पाया जा सकता है, क्योंकि नींबू में सिट्रिक अम्ल होता है, जो कफ को नष्ट करने में उपयोगी होता है। इस और शहद और अदरक के रस को आप मिलाकर सेवन कर सकते हैं। इस उपाय से भी खांसी में आराम मिलता है। 5-6 काली मिर्च लेकर उन्हें बारीक पीस लें। अब 1 गिलास पानी लेकर उस पानी में 1 काली मिर्च का मिश्रण डाल दें और इसे अच्छी तरह गर्म करें। जब यह गुनगुना ठंडा हो जाए तो इसका सेवन करें। इससे छाती और गले में जमे कफ की समस्या से एक दिन में ही छुटकारा मिल जाता है। 100 ग्राम जलेबी को 400 मिलीलीटर दूध में मिलाकर खाने से सूखी खांसी में लाभ मिलता है। सूखी खांसी में पान के सादे पत्ते में 1 ग्राम अजवाइन रखकर चिबा चिबाकर रस निगलने से सूखी खांसी मिटती है। केवल अजवाइन 1-2 ग्राम खाकर ऊपर से गर्म पानी पीकर सो जाने से सूखी खांसी तथा दमा और सांस रोग में शीघ्र लाभ मिलता है। फेफड़ों के रोगों में अजवाइन का प्रयोग करके कफ की उत्पत्ति कम होती है। अजवाइन का सेवन कफ को नष्ट करता है और फेफड़ों को मजबूत करता है। वह छाती के दर्द में भी लाभ पहुंचाता है दोस्तों। तो दोस्तों, ये थे कुछ उपाय जो आपकी छाती में जमी बलगम को निकालेंगे और खांसी को भी ठीक करेंगे। हम आपके लिए और भी ऐसे आयुर्वेदिक फायदेमंद नुस्खे लेकर आते रहेंगे, लेकिन उसके लिए अगर आपको पहले हमारा चैनल रेमेडी अपडेट सब्सक्राइब करना पड़ेगा और साथ में लगे हुए बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो अपने दोस्त को इजाजत दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।